कफ कंजेशन, एयर पोल्यूशन, बड़े हो या छोटे, दादी के नुस्खों को जोड़ के बना लिया मैंने ग्लोबल ब्लेंड के साथ ये सूप। मक्खन में दालचीनी, तेज पत्ता, खूब सारा अदरक, लहसुन, प्याज, गाजर भूनकर और फिर इसमें पानी, नमक, इसे खोलकर एक सीटी लगाकर 15 मिनट धीमी आंच पे रख के साथ ही साथ जीरो मैदा ब्रेड लेकर उस पे मक्खन लगाकर, शहद लगाकर और दालचीनी देकर इसे काट कर साथ ही साथ वो सूप जब बन जाए तो खोल के इसे ब्लेंड करके सीव कर लो। और सीव जब हो जाए तो इसमें काली मिर्च दे के 2 मिनट उबाल लो और फिर गार्निश के साथ आपका घर पे ही बन गया ये कैरेट जिंजर सूप। आप भी खाए, सबको खिलाए।